ओम शांति। मैं आत्मा अपने सभी संकल्पों को समेटकर एकदम शांत चित होकर बैठ गई हूँ। एकदम शांत, अपनी पावरफुल स्थिति में विराजमान हूँ। ललाट में चमकती हुई मणि हो, चमकता हुआ सितारा हो, देख रही हूँ मैं स्वयं को। मैं एकदम शुद्ध हूँ। पवित्र आत्मा हूँ। मैं होली हंस हूँ। अपने सत्य स्वरूप में स्थित हूँ। इस विकारी दुनिया में रहते सबके संबंध संपर्क में आते हुए भी मैं होली हंस गुण रूपी मोती ही चुगता रहता हूँ। किसी के भी अवगुण देखते हुए भी नहीं देखता हूँ। मेरी दृष्टि तो उनके अवगुणों में भी गुण ढूंढ लेती है। मैं हूँ ही होली हंस। मेरे मीठे प्यारे बाबा भी इस दुनिया में मेरे लिए ही आए हैं। मेरे एक गुण को देखकर मुझे पहचाना है। ये ही मेरा प्यारा बच्चा है। ये ही देव कुल की होवनहार आत्मा है। मुझ अवगुणों से भरी आत्मा में भी बाबा ने मुझे अपना बनाया है। मैं आत्मा भी अपने बाबा को फॉलो करती जा रही हूँ। अपना दिव्य पार्ट प्ले करते हुए मैं आत्मा व्यर्थ और समर्थ बातें गुण और अवगुण गलत और सही क्या है इन सब को परखते हुए अपने इस दिव्य जीवन को समर्थ बातों से
और दिव्य गुणों से भरपूर कर रही हूँ। मैं होली हंस हूँ, एकदम शुद्ध हूँ, पवित्र हूँ। मेरा आहार शुद्ध है, मेरा व्यवहार भी एकदम शुद्ध है। सारी अशुद्धियां समाप्त हो गई है। अब ना बुरा सोचना है, ना बुरा देखना है, ना ही बुरा बोलना है, ना बुरा सुनना है और ना बुरा करना है। ज्ञान के सागर के पास मैं होली हंस बैठा हुआ हूँ। हर पल बाबा से ज्ञान और गुण रूपी मोतियों से भरपूर होता रहता हूँ। हर श्रीमत का पालन करता हूँ। पवित्रता का सागर ही मुझ होली हंस का ठिकाना है। बाबा के दिल तख्त पर ही विराजमान रहता हूँ। अब तो बाबा के साथ ही रहता, हर पल बाबा को ही देखता, बाबा के साथ चलता बैठता, बस बाबा के ही सुनता, बाबा की गोद में ही सो जाता हूँ। बस एक बाबा ही अब मेरा जीवन है। मैं होली हंस हूँ, सर्व के गुणों को देखते धारण करता रहता हूँ। मैं एकदम गुण मूरत बन गया हूँ। गुणों की माला मैं होली हंस हर पल अपने गले में डाले रहता हूँ। गुणों से सजा हुआ मैं पवित्र फरिश्ता संपूर्ण देवता बनती जा रही हूँ। सतयुगी देवताई स्वरूप मेरा ही संपूर्ण स्वरूप है। मैं होली हंस हूँ, परम पवित्र आत्मा हूँ। ऊंच ते ऊंच शिव पिता के संतान हूँ। सर्व दिव्य गुणों से भरपूर हूँ। ओम शांति।